जी, welcome to all of you, please. Thank you. Today is the 15th of September 2024, संडे आज। और एक केस मैंने आपको शेयर किया था, उस केस को हम डिस्क्लोज करते हैं और सबसे पहले केस को पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद आपसे डिस्कशन कर लेते हैं। अच्छा, केस है क्या? केस बेसिकली हम इसको पढ़ते हैं। इसकी जो डायग्नोसिस मैंने की थी वो कोरोइजा है विद स्नीजिंग है, स्किन रैशेस है, माउथ सोर है, एलर्जी है। ये इसका बेसिकली उसकी जो डायग्नोसिस थी। अब पेशेंट वर्जन क्या है? तो आई एम हैविंग अ लॉट ऑफ एलर्जी, माय नोज ड्रिप्स कॉन्स्टेंटली एंड इट्स इचेस। ये मेरा जो नाक है वो बेर है, ठीक है, मुसलसल बेर है और उसमें खारिश होती है। इट आल्सो गेट्स सोर्स इन माय माउथ, मेरे मुंह में सोर भी है, अल्सर है। व्हेन आई एम स्ट्रेस्ड, यानी जब मैं स्ट्रेस लेती हूँ तो बेसिकली ये उसकी रीजन है। एनी डस्ट और स्मेल ट्रिगर्स माई एलर्जी, और डस्ट और स्मेल भी मुझे मेरी एलर्जी को मजीद ट्रिगर करती है। आई वॉजंट एलर्जिक टू केट्स बिफोर। तो ये जो बेसिकली तब मैं से पहले केट से जो है तो उससे एलर्जी नहीं थी, अब उससे भी हो जाती है। बट नाउ आई एम, अभी हो जाती है। माई नोज जस्ट कीप्स ट्रिपिंग, मेरा नाक जो है वो ट्रिप करता रहता है, पानी बहता है उसमें से। एंड इट्स फील वाइल्ड weird. It feel weird in the, ये काफी मुझे अनयूजुअल सा लगता है। It doesn't stop, ये रुकता ही नहीं है। I sneeze too much, मुझे बहुत ज्यादा स्नीजिंग होती है। There are also rashes, मेरे rashes भी लाइक अ फंगल इन्फेक्शन स्कार, ऐसे लग रहा है जैसे फंगल इन्फेक्शन के स्कार बने ऑन माई राइट शोल्डर के ऊपर ना उसके बने हुए थे। There are also rashes like a fungal function right shoulder. My submandibular glands are enlarged. इस जगह ग्लैंड्स भी enlarge हो गए थे। ये उसका उसकी जो प्रॉब्लम है। तो then doctor asked her, what do you mean by feels weird? The patient, it's like when I am sneezing or whipping my nose, I feel strange. मुझे जरा अनयूजुअल सा लगता है ये वाला, स्ट्रेंज सा लगता है। When people look at me, जब मुझे लोग देखते हैं मुझे बड़ा अजीब सा लगता है ये। इट इवन फील्स डिस्गस्टिंग टू मी, मुझे बड़ा डिस्गस्टिंग सा लगता है। एंड आई एम श्योर इट लुक्स द सेम टू अदर्स, मुझे लगता है कि बाकियों को भी ऐसे ही लगता होगा ये बस, जो ड्रिपिंग भी कर रहा है और स्नीजिंग भी हो रही, बट आई कांट कंट्रोल इट। लेकिन मेरे कंट्रोल में नहीं है। इट टुक सम मेडिसिन yesterday but it didn't help, मैंने कुछ मेडिसिन ली थी लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ा। then आई थिंक इट्स बिगेन आफ्टर आई स्लेप्ट इन कारपेट रूम। ये उसका वर्जन है कि मैं कारपेट रूम में सोई थी, उसके बाद ये हुआ है। देन डस्ट मेड माई नोज ड्राई, तो मेरा नाक जो है वो ड्राई हो गया एंड इट ट्रिगर्स द सिम्टम्स, और मेरे सिम्टम बढ़ गए। व्हाई डू यू थिंक इट्स हैपन? तो ये सवाल उससे मैंने किया। आई थिंक इट्स बिकॉज आई गॉट इन्फेक्टेड विद कोविड 2 or 3 टाइम। ये पहले की पुरानी बात कर रहे हैं कि मुझे कोविड भी हुआ था 2-3, मेरा ख्याल है उसकी वजह से। हाउ लॉन्ग हैव यू बीन सफरिंग फ्रॉम दिस? अबाउट 20 days। अभी ये ड्रिपिंग हुई है और ये जो स्नीजिंग है, कोराइजा है, ये टोटल 20 दिन हो गए इसकी, ठीक है। एंड आर यू अंडर एनी स्ट्रेस? मैंने अब उससे पूछा कि क्या कोई स्ट्रेस है? दवाई नॉट नॉट रियली, बट 20 days ago had exam। हंसी आती है। ठीक है। तो किसकी? सो पेशेंट, आई जस्ट वांट टू फील बेटर, कहते कि सॉरी, पेशेंट नॉट रियली बट 20 days ago आई हैड एग्जाम। मेरा एग्जाम था 20 दिन पहले। वन ऑफ द पेपर वाज आउट ऑफ सिलेबस। इशू क्या था? एक पेपर जो है आउट ऑफ सिलेबस आ गया। एंड आई आस्क्ड माय क्लासमेट्स टू प्रोटेस्ट, मैंने अपनी क्लासमेट को कहा कि इसका प्रोटेस्ट करना चाहिए, एहतजाज करना चाहिए, बट नो वन एग्रीड। इट स्ट्रेस्ड मी आउट लॉट, इसने बहुत ज्यादा मुझे स्ट्रेस दी। आल्सो अ टीचर्स बिहेवियर वाज रूड, उनका रवैया भी, ज़ाहिर है कोई ऐसी बात शायद की होगी, उनका रवैया भी जो था वो बहुत ही रूड किस्म का था। एंड आई टोल्ड माई फादर, ये बात मैं अपने फादर को बताई, बट नथिंग चेंज, यानी कि फादर को बताइए लेकिन उन्होंने, इस बात का मतलब ये होता है कि उन्होंने कोई इस पे नहीं कोई वो कुछ किया नहीं है। ऑन टॉप
update. I feel like when I try to make friends, talk to my colleagues, जब मैंने ये बात अपने colleagues की, they seem selfish. वो selfish type बन गई and gossip about my weakness. उल्टी मेरी weakness करना शुरू कर दी। जब उनसे मैंने ये बात का जिक्र किया, तो उन्होंने भी इस बार उल्टी मेरी वो इतनी सेल्फिश है कि जाहिर है कि एक सिलेबस से बाहर आया। तो मैंने कहा कि ये देखिए कितनी जाहिर है कि इसको था इशू था, तो इसने उससे मेंशन किया कि पेपर आउट ऑफ सिलेबस आया। तो लेकिन उन्होंने उल्टी इसकी गप्पे लगा रही है वीकनेस, मेरी वीकनेस पे गॉसिप कर रही। इट बॉदर्स मी। ये मुझे बात जाहिर है कि फील हुई, परेशानी हुई, एंड आई फील ओवरली सेंसिटिव। मैं बहुत ज्यादा सेंसिटिव फील करना शुरू कर दिया। Whenever I face my problem, I immediately inform my parents. अगर जरा सा मुझे कोई मसला होता है, तो मैं फौरन अपने पेरेंट्स को इन्फॉर्म करती हूँ। ये भी उसकी खास बात है। What do you want now? Depression, I just want to feel better. मैं ठीक होना चाहती हूँ। I don't think this is just stress. ये उसका वर्जन है कि मुझे नहीं लगता कि स्ट्रेस। आई डोंट नो व्हाई इट्स हैपनिंग। मुझे नहीं पता ये मुझे कैसे हुआ। एनी अदर कंसर्न्स? तो पेशेंट, आई कांट कंसंट्रेट। मैं कंसंट्रेट नहीं कर सकती। कांट सीम टू डू एनीथिंग। मुझे आई कांट सीम टू एनीथिंग। मेरे को जो देखा नहीं जाता है कुछ से। व्हाट डू यू मीन? आई आई कांट फोकस व्हेन आई स्लीप। मैं फोकस नहीं कर पाती, इसको मैंने कहना चाहती। आई व्हेन आई स्लीप आई फील बेटर। व्हेन आई पुट प्रेशर ऑन माय आईज इट improves. ये ज्यादा जरा बात समझने वाली है कि कहती व्हेन आई पुट प्रेशर ऑन माय आईज। जरा प्लीज अपना लॉक करिए, प्लीज म्यूट कर दें अपने आप को। ये आई क्या उसके बाद कहती है जस्ट प्लीज। यहाँ ये बात समझने वाली है। पेशेंट कहती है कि व्हेन आई स्लीप आई फील बेटर, व्हेन आई पुट प्रेशर ऑन माय आईज आई इट improves. If I'm not using my brain or concentrating, it gets better. If I talk to someone or eat, it goes away too. ये कहना चाहती है कि बेसिकली वो कुछ चीज खा रही तो उस टाइम चीजें डिसअपीयर हो जाती हैं। एनी अप्रीहेंशन, मैंने अब उससे पूछा कोई खौफ तो नहीं है। आई फील लाइक देयर मस्ट बी अ रीजन। कोई ना कोई रीजन होगी। माई इम्यूनिटी इज लो। आई एम नॉट टेकिंग केयर ऑफ माई सेल्फ। आई डोंट एक्सरसाइज। ये उसका वर्जन है कि मैं एक्सरसाइज नहीं करती, वो केयर नहीं करती। तो वाई व्हेन आई थिंक टू मच अबाउट डूइंग समथिंग आई जस्ट कांट डू इट। तो ये कहती है कि व्हेन आई थिंक टू मच, जब मैं बहुत ज्यादा सोचती हूँ डूइंग समथिंग आई जस्ट कांट डू इट। तो ये उसका वर्जन है। अब उसके बाद मैंने मेरी ऑब्जर्वेशन क्या थी, while sharing her problems, नाजिया स्टार्टेड वीपिंग। जब वो अपने प्रॉब्लम बता रही थी, उस दौरान वो रोना शुरू कर दिया उसने। एंड हर स्नीजिंग बिकम मोर इंटेंस। अब स्नीजिंग जो थी उसकी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। अच्छा, अब थोड़ा सा अब आपसे मैंने जिक्र करना है। देखिए, आपने केस को सारा पढ़ लिया, देख लिया। अब हमारे पास क्या चीजें होती है कि बेसिकली जब केस पढ़ते हैं तो उसके डिफरेंट किस्म के डॉक्ट्राइन्स होते हैं, डिफरेंट नजरियात होते हैं, क्या नहीं होते, उनको आपने देखना होता है। पहली बात यह कि दिस एक्यूट सिम्टम्स, एक्यूट डिजीज, इट इज नॉट क्रॉनिक। क्रॉनिक में और एक्यूट में कुछ डिफरेंस होता है। क्रॉनिक में आप चीजों को ना बहुत डीप लेवल पे देखते हैं, और जो आपके जो एक्यूट चीजें उनको आप सुपरफिशियल लेवल पे देखते हैं। अब इशू ये होता है कि अब पहले तो ये कि इसको अगर आपने इसको कंसिडर करें तो इस पर्सन पेशेंट का इशू क्या था। कैन यू टेल मी एनीवन कि इसका इशू है क्या, इशू हुआ क्या था पहले। ये तो बीमारी को छोड़ दे, डिजीज को छोड़ दे, इशू हुआ क्या था उसका। एनीवन प्लीज। तो पेपर आउट ऑफ सिलेबस आया था और उसका साथ दे दिया। बिल्कुल ठीक, ठीक है। पेपर आउट ऑफ सिलेबस है, ठीक है। और उसने इस बात को सर पे सवार कर लिया कि सिलेबस में आया। और फिर उसने उसका अपने फादर को बताया और कुलीग्स को बताया। दोनों ने क्या किया, आगे से मजाक उड़ाया, यानी कुछ भी नहीं किया। पेरेंट्स ने भी कुछ नहीं किया और उसने भी नहीं किया। ये मेन इशू है इसका। अब उसके बाद क्या हुआ,
जाहिर है कि वो उसके इशू है। अब थोड़ा सा कहने का मसला ये है कि ये जो इश्यूज है, फिर उसके बाद जब उससे मैंने ये बात पूछी, ये उसका मेन इश्यूज है, मेन कंसर्न। तो बेसिकली थोड़ा सा आप जो यूनिवर्सिटीज में हम लोग पढ़ते हैं, तो आपने देखा होगा कि ये वाले जो इश्यूज होते हैं, ये तकरीबन थोड़े बहुत मतलब देखा जाए कॉमन होते हैं एक अक्सर ऐसा यूनिवर्सिटी में हो जाता है कि टीचर्स जो होते हैं वो सवाल आ जाते हैं ऐसे। ऐसा पॉसिबल कोई इतनी बड़ी बात नहीं, ये होता रहता है। मतलब अगर बाकी स्टूडेंट सारे लोग करें तो इट मीन दैट समथिंग अलॉट। अगर एक ही स्टूडेंट उस पे फील कर रहा है, अगर बाकी किसी ने भी नहीं किया, इसका मतलब है कि एक आध सवाल आया होगा आउट ऑफ सिलेबस, या कुछ चीज उसकी क्वेश्चन होगा। अगर सारा पूरा यानी ऑल ऑफ द स्टूडेंट्स उस पे प्रोटेस्ट करना शुरू कर दें टोटली आउट ऑफ सिलेबस, तो इट मींस इट इज अ बिग इश्यूज। तो सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इट इज अ स्मॉल इशू, नॉट अ बिग इशू। ये बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ। यानी किसी और स्टूडेंट ने प्रोटेस्ट नहीं किया, और ये चाहते थे कि प्रोटेस्ट हो जाए। अब उस वजह से जब उसका चलो उसने अपनी कोशिश की, तो कोशिश की तो उसका प्रोटेस्ट नहीं हुआ, तो उसकी क्या कौन सी चीज उसकी बढ़ गई है? अब मुझे बताएं, व्हाट थिंग्स हर्ट हर? क्या चीज हुई, क्या चीज हुई उसकी? पहले तो ये देखना है, क्या हो गया उसके साथ में? कोई फील करते हैं आप? इनजस्टिस, सर इनजस्टिस। जी, क्या चीज? बेइज्जती हो गई सर, उसकी बेइज्जती। चलो एक भी ये बात होगी। और अच्छा, बेइज्जती का थोड़ा सा मैं आपको बताता ना। देखिए, बेइज्जती क्या चीज होती है, इंसल्ट क्या चीज होती है? एक्चुअली इंसल्ट को हम इस वजह से नहीं लेंगे, मैं आपको बताता हूँ। इंसल्ट ये होता है कि अगर उसने ना पेरेंट्स को बताया तो उन्होंने बॉदर नहीं किया। अब ठीक है, उसकी आगे से इंसल्ट तो नहीं की ना। बाकी स्टूडेंट्स को बताया तो स्टूडेंट्स ने सर मजाक मजाक भी उड़ाया ना सर उसका। मजाक भी उड़ाया, लेकिन मजाक अब स्टूडेंट्स में ये चीजें कॉमन होती हैं। इसको हम ना देखा देखा जाए तो स्टूडेंट्स एक दूसरे की बात इस किस्म की करते रहते हैं। इसको किसी और सेंस में देखें ना, और कुछ देखें। Wrong suffered, wrong suffered हुई सर, wrong suffered। रॉन्ग सफर्ड भी कह सकते हैं। ठीक है, एक ये भी बात हो सकती है। और क्या हो सकता है? और अच्छा, चले मैं एक सिम्टम आपको बताता हूँ, जो ऑब्जर्वेशन है, मेरी ऑब्जर्वेशन है उस पे आपने गौर किया? जब नीचे लास्ट पे ऑब्जर्वेशन थी, ये भी जा रहा है कि आपने एक डिफरेंट किस्म की ऑब्जर्वेशन थी। वीपिंग, रो रही थी, जब वो रो रही थी sneezing, तो sneezing with, हाँ, वीपिंग सिम्टम्स हो में रहा क्या है, किया इसने? रो रही थी और पानी, उसके नाक से पानी आ रहा था बहुत ज्यादा। पानी आना था। एंड sneezing। यानी इसका मतलब वो जब कर रही थी तो उस वक्त उसका वो पानी आना शुरू हो गया था, तो इसका मतलब ये हुआ। तो इस बात को अगर आप करें तो वीपिंग, वीपिंग ने किया क्या है उसका? वीपिंग ने सिम्टम्स को एग्रेवेशन एग्रीवेट किया है। किया ना, एग्रीवेट कर दिया। यस, एग्रेवेट किया। एग्रीवेट कर दिया। तो चलो एक रुब्रिक आपकी यहाँ पर हमने बताता हूँ, ये तो रुब्रिक आप कंफर्म करेंगे, ठीक है। क्राइंग, वीपिंग, एग्रीवेट सिम्टम्स, ठीक है। अब हम आगे जाते हैं कि फर्दर क्या पॉसिबल है, और क्या क्या हो सकता है उसका। कौन सी चीज मुतासर हो रही है इसकी? क्या इश्यूज हुआ है उसको? देखिए, पहली बात है, पेरेंट्स को बताया, स्टूडेंट्स को बताया, फिर वहां हुआ। तो और नजला जुकाम किस बंदे को लगता है, ये भी थोड़ा सा बता रहे। जो नजला जुकाम है ना, ये वाला, इवन माउथ में अल्सर जो बनते हैं, हु आर द विच वन इज द पर्सन हु इज सफरिंग फ्रॉम सच वोकल जो थिंग्स? नहीं हो पाते, हाँ, दोज हु आर नॉट एबल, वो वोकल ओके। जो नहीं हो पाते। नहीं, वोकल तो है, उसने बातें तो बताई हैं सब। और अच्छा देखिए, नजला जुकाम, अगर आपको किसी को कोराइजा हो जाता है तो आप कहते हैं यार, आप नहीं कहते कि मैं मेरा कौन सा चीज जो है वो ज्यादा क्या खास चीज होती है कि आपको हुआ है? अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, मैं एक मैं आपको हिंट्स देता हूँ।
ये गाड़ी के साथ अक्सर चोरी के लिए ना एक अलार्म सिस्टम लगाते हैं कि अगर कोई चोर चोर आ जाए तो वो गाड़ी को अगर खोले तो वो क्या कहते हैं, हमें पता चल जाएगा, वो गाड़ी बोलना शुरू हो जाएगी, अलार्म सिस्टम जिसे कहते हैं। अगर उसका कुछ एक खास लेवल होता है वो बढ़ा दे तो वहां से भी बोलना शुरू हो जाता है। वो क्या चीज होती है, उसकी कौन सी चीज बढ़ जाती है? अगर गाड़ी में वो ज्यादा हो, कई लोगों ने वो सिस्टम तो लगा दिया था, लेकिन थोड़ी सी आवाज चलती है तो वो गाड़ी बोलना शुरू कर देती है। सेंसिटिविटी सर। जी, और सेंसिटिविटी। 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 वेरी नाइस, वेरी नाइस। तो इसका क्या हुआ, सेंसिटिविटी लेवल बढ़ गया इसका। क्या हो गया? अब देखिए नजला जुकाम में क्या हो जाता है, यानी आपको नजला ज्यादा लगे, आप सेंसिटिव ज्यादा नहीं है, इधर थोड़ी सी हवा लगी, एयर लगी, ठंड लगी यस सर। या कोई और चीज होगी तो आप कहते हैं यार मैं बहुत सेंसिटिव हूँ, तो मुझे एकदम से नजला हो जाता है। एकदम से ये माउथ अल्सर भी जो बनते हैं उन लोगों को बनते हैं जो सेंसिटिविटी लेवल ज्यादा होते हैं जिनका। सेंसिटिविटी लेवल अगर आपका बढ़ना शुरू हो जाता है ना, आप किसी चीज से सेंसिटिव है, सेंसिटिव चीजों से भी हो सकता है, मिसाइल से भी हो सकता है, टेंशन से भी हो सकता है, द पर्सन हु इज ओवर सेंसिटिव पर्सन, तो उनका क्या हो जाता है कि ये चीजें हो जाती हैं। तो ये इसका सेंसिटिविटी लेवल ज्यादा है, ये आपने एज ए ऑब्जर्वेशन में आपने देखना है। अगर इसका सेंसिटिविटी लेवल ज्यादा है तो इसको हम लेते हैं। अच्छा, अब आप आते हैं जी कि अपना पहली बात है कि सेंसिटिविटी लेवल जो इसका बढ़ गया, किस चीज से बढ़ा है सेंसिटिविटी लेवल? लोगों के प्रति ना, हाँ ठीक ओपिनियन है। ऑफ अदर। और सेंसिटिविटी के साथ फिर होता क्या हो रहा है, सेंसिटिविटी ज्यादा हुई है तो क्या होना शुरू हो गया, यानी आप वो एक्सप्रेस रिएक्शन नहीं कर, अब देखें, जब आप नहीं आ रहे। खुद एक्सप्रेस नहीं कर रहे थे फिर आपने थ्रू बीमारी एक्सप्रेस कर रहे थे। जब आप खुद एक्सप्रेस सप्रेस नहीं हो करते गया। हाँ। तो फिर आप किस तरह एक्सप्रेस करते हैं? थ्रू डिजीज एक्सप्रेस करते हैं। ऐसा देखा है आपने कभी? यस सर। यानी कि आप, बहुत सारी चीजें ऐसी होती है ना कि जब आप आपकी वो होता है। अच्छा, इस बात को भी छोड़ें, उसने पहला काम क्या किया, किसको बताया उसने? सर फ्रेंड्स को। पेरेंट्स को। नहीं, फ्रेंड से पहले किसी को पेरेंट्स को बताया? और दोस्तों को। हम्म, पेरेंट्स को पेरेंट्स को सबसे पहले। बताया। पेरेंट्स ठीक, को। तो इसका इसकी रूब्रिक क्या होगी? एक्स्ट्रा पेरेंटियल प्रोटेक्शन। नहीं, उसने, उसका सेंसिटिविटी लेवल था और एक इशू बना, उसने डिपेंडेंसी। फौरन रिपोर्ट की अपने फादर को। डिपेंडेंसी दिखती है सर इसकी। कंप्लेनिंग सर। कंप्लेनिंग। नहीं, कंप्लेनिंग एक्चुअली कंप्लेनिंग कंप्लेनिंग होता है कि उनकी कंप्लेंट फादर को तो करने का फायदा नहीं, नहीं फायदा नहीं था एक्चुअली। थोड़ा सा कंप्लेन में और इन चीजों में जो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कंप्लेंट क्या होता है? कंप्लेंट होता है कि अगर आपका कोई इशू होता है, उसके अगेंस्ट आपसे कोई एक्शन लेना होता है, इसके उसको कंप्लेंट कहते हैं। लेकिन यहाँ पर ये होता है कि आप, एक प्रोटेस्टिंग टाइप होता है, तो प्रोटेस्ट भी इंडिविजुअल लेवल पे हो, यानी आपका लेवल ज्यादा हो गया है, आप चीजों को ज्यादा फील कर रहे हैं, तो सेंसिटिविटी तो कंफर्म होगी ना, पेशेंट इज सेंसिटिव। अब उसके लिए ये बेसिकली क्या इशू था, ये नॉइस थी, ये जो इश्यूज है ना ये नॉइस है। ठीक है, इसको मैं एक और सेंस में बताता हूँ। बेसिकली वो अपने, इसको आप एक और भी सिम्टम कह सकते हैं कि एक उसका एक बिजनेस है ये जाहिर है, तो वो जो आप यूनिवर्सिटी में पढ़ रही है तो उसका बिजनेस है, उस बिजनेस से वो इरिटेट हो गई। डू यू थिंक सो? चलिए मैं आपको ले जाता हूँ डिस्टर्ब हो गई। इट मीन्स मतलब जो भी चल रहा था उस चीज से डिस्टर्ब हो गई। अब आपको ना मैं इसका चूंकि अभी भी अगली कोई भी रुब्रिक बताई तो आप वो रुब्रिक सारी सिंगल रुब्रिक्स है ना, तो आप एकदम से पहुंच जाएंगे, तो मैंने इसलिए आप लोगों को चाहता कि आप मेरे साथ शामिल हो जाते। आप देखिए ना, इसको मैं बताता हूँ। ये लो जी। पहला काम उसने किया, सेंसिटिव, नाइस टू सडन रिपोर्ट, किया कि नहीं किया? शी इज ए वेरी सेंसिटिव, और उसके लिए नॉइस, नॉइस क्या चीज है? नॉइस का मतलब जो आप, ऐसा इशू, ऐसा शोर, ऐसी बात जो आपको पसंद ना हो, उसने अपने पेरेंट्स को की। ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, उसने क्या किया है, इरिटेबिलिटी बिजनेस अबाउट, इरिटेबिलिटी बिजनेस इंपॉर्टेंट, उसके लिए इंपॉर्टेंट बात थी।
अब आपके पास आता है जी, ये वाली रुब्रिक है, सेंसिटिव इमोशनली स्नीजिंग टू। क्या हुआ? स्नीजिंग स्टार्ट हो गई। सेंसिटिव नॉइज टू स्नीजिंग अप। सेंसिटिव नॉइज टू एपैथी। क्या होता है? मुंह के अल्सर को क्या कहते हैं? थे सेंसिटिव स्लाइटेस्ट नॉइज टू, सेंसिटिव सराउंडिंग्स टू। ये आपका जो केस है फोरेक्स का केस है। वंडरफुल अब सर। अब देखिए बेसिकली क्या हुआ, इसका आप बताता हूँ मैं एक्चुअली क्या हुआ। अब आप थोड़ा सा इसको ना, इसको समझ के मुताबिक देना कि एक्चुअली क्या हुआ कि उसका सेंसिटिविटी लेवल बढ़ गया। अब कोई इतने बड़े इश्यूज नहीं है ना, लेकिन वो सेंसिटिव ज्यादा होगी, यस टची सर आई होगी गेट ज्यादा। इट। ये देखिए, आपके यूनिवर्सिटी में इतने इश्यूज होना कोई बड़ी बात नहीं थी। फिर आपको आपके साथ कोलीग्स होती है, आपने कह दिया कोई बड़ी बात नहीं, अब उसको भी उसकी सेंसिटिविटी ले पापा को पेरेंट्स को बताया, एक्शन नहीं लिया। अब उसका सेंसिटिविटी लेवल इतना बढ़ गया है कि अब क्या हुआ, अब वो और तो कुछ कर नहीं पड़ती, तो उसके आंसू, वो सारी पानी नाक से आना शुरू हो गया, मुंह में अल्सर होना शुरू हो गए, ठीक है, स्नीजिंग होना शुरू हो गई, ये सारी चीजें होना शुरू हो गई। तो इतनी सीवियर स्नीजिंग, इतनी सीवियर किस्म के उसके साथ शुरू हो गए अपना, क्या कहते हैं, मुंह में अल्सर बन गया, ये चीजें बन गई। तो बेसिकली आप बताती भी है नॉर्मल नहीं है, तो अल्सर भी बन गए। उसका सेंसिटिविटी लेवल बढ़ गया उसका, यानी टची हो जाता है बंदा ना बहुत ज्यादा। अब देखिए अल्सर को अगर आप देखें तो अल्सर क्या होता है, अल्सर को आप कोई चीज लग नहीं सकती, वो भी सेंसिटिव होता है, सेंसिटिविटी लेवल बढ़ गया उसका। अब आप देखिए, पहली बात ये है कि अब आप कहते हैं जी कि केस में ये लेवल कैसे आया। आप इमेजिन करें, इस पेशेंट को जब मैंने बोरेक्स 30 की सिंगल डोज दी है, आफ्टर 3 आवर्स पेशेंट्स का जो कंडीशन ये थी कि जिस तरह उस पर बूस्टर भी किसने लगा दिया, इतनी ठीक, इतनी अशाश पिशाश कि एवरीथिंग वाज, माउथ अल्सर वाज डिसअपियर, sneezing कोराइजा वाज एब्सोल्युटली डिसअपियर, स्किन रैशेस अच्छा एक दिन के बाद, एक दिन के बाद वो, एक दिन के बाद वो स्किन रैशेस का जो निशान रह गया था वो भी डिसअपियर हो गए, ग्लैंड्स टोटली नॉर्मल हो गए आफ्टर 1 डे। नथिंग वाज कंप्लेंट, यानी ये इतनी इतनी प्रोग्रेस उसमें सिर्फ सिंगल डोज में, इतनी प्रोग्रेस पेशेंट को हुई है कि पेशेंट जो जब सेकंड टाइम मेरे पास उन्होंने मुझे साथ साथ अपडेट करते रहे, तो वो ये बता रहे थे कि हमारा जो वो है कि उसके बाद इतनी एक्टिव कि आप इमेजिन नहीं कर सकते, इतनी एक्टिव, नथिंग वाज इश्यूज। और उसके बाद वो सेंसिटिव टची सिस्टम, एवरीथिंग वाज डिस्प्ले। तो दिस वाज द वर्क ऑफ दी, यानी इसको आपने, हम थोड़ा सा उसको देते, पेशेंट आप बहुत सारी बातें करता है, यानी आपने एज ए होल उसको सोचना देखना होता है कि उस पेशेंट कितना, देखें इश्यूज कितना बड़ा है, कि इस तरह मतलब होता है कि आप अगर एज ए डॉक्टर ना हो, अगर घर में आप पेरेंट्स हैं या आपके कोई घर में फर्द है, तो आपके बहुत, तुम बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो, टची हो, ये इश्यूज छोड़ो इस बात को। आप उससे सबसे पहला काम ये कहेंगे आप सेंसिटिव ज्यादा है। देखो ना, एक तो नजला जुकाम लग गया तुम्हें, एक तो ये मुंह में अल्सर हो गया, ये छोटी सी बात है, मतलब बातें कोई इतनी ज्यादा नहीं है, इन बातों को आपने सर पे सवार किया हुआ है, इसका मतलब ये होता है कि दिस पर्सन इज मोर सेंसिटिव। डू यू एग्री? तो यस ये सर Yes, जिस yes, तरह sir. के मैटर्स Yes, थे। sir. ये यस बोल सर। बहुत एक से इस तरह केस का ये दूसरा तरीका है, ट्रिक्स है ये, मतलब रूटीन में अगर आप हल करेंगे ना आप उसका वर्जन देख के, लेकिन वर्जन से आप ना इसको, अगर आप देखिए होम्योपैथी इज नेचुरल साइंस, नेचुरल साइंस को जब आप उसको देखते हैं तो उसका तरीका ये होता है कि आप, यही पर्सन अगर आप घर में हो, आपके हो, तो आप उसको क्या रिमार्क्स देंगे, तो आप कहेंगे तुम बहुत सेंसिटिव हो, ठीक है। तो वो सेंसिटिव पर्सन होने की वजह से ये जो आपके पता है इम्यूनिटी डाउन हो गई, ये एलिमेंट फ्ला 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 फ्ला, ये बातें जो थी ये इस क्रॉनिक केसेस में इनकी सिग्निफिकेंट ज्यादा होगी, ऐसे एक्यूट केसेस में इनकी सिग्निफिकेंट लेस हो जाएगी। और हम नॉर्मली क्या करते हैं कि
हम क्रोइजा में इन चीजों में जैसे एलोपैथिक स्टाइल से चीजों की रूब्रिक देख लेते हैं, वो फिर हमें क्या करती है, डी ट्रैक कर देती है। तो बोरिक्स का मुझे ऐसा लगता है कि बहुत कम टाइम आपने नजला जुकाम के केस में बोरिक्स ली हो आपने। तो ये नजला जुकाम का केस होता है वो कोरेजा का केस बिल्कुल ठीक हो गया। तो दिस वाज द केस। एनी क्वेश्चन प्लीज? सर फुट रेपुटेशन के बारे में भी थोड़ा बताइए। जी दोबारा बोले किसके बारे में? मेडिसिन की पोटेंसी एंड ओके ओके, रिपीटेशन। मेडिसिन। जी मैं बताता हूँ मेडिसिन मेडिसिन क्या होती है, इसका इसका जो इश्यूज होता है वो बताता हूँ मैं, जस्ट प्लीज। ये जो बोरेक्स मेडिसिन है इसको हम पढ़ते हैं कि बोरेक्स होती क्या है। बेसिकली जो बोरेक्स है इसके बारे में कहते हैं कि इसका जो मेन कंटेंट होता है, फियर डाउनवर्ड मोशन। अब डाउनवर्ड मोशन इसका जो बैक इन माइंड होता है। अब अपने आप को डाउनवर्ड मोशन, जैसे आपने मुझे आप कहते हैं ना कि क्रक्स किसका क्या है, कि वो जब उसमें एक होता है शर्मिंदगी होना, ठीक है। अब वो अपने आप को डाउनवर्ड फील कर रही है। अब डाउनवर्ड दो सेंस में आ गया। अगर इस केस के साथ रिलेट करें हम, एक तो ये हुआ कि आप जाहिर है कि आप एक यहाँ पर बिजनेस उसका है, ठीक है। अब उसका बिजनेस है, उस बिजनेस में क्या हुआ, उस बिजनेस उसका जो यूनिवर्सिटी है उसका उसका बिजनेस का बहुत ज्यादा उसको प्रॉब्लम हो रहा है। अब हम बिजनेस की तरफ जब हम आते हैं, इसको आप यहाँ से आप पढ़ के सकते हैं, मैं आपको क्लियर करता हूँ पहले कि जब भी आप किसी भी मेडिसिन को पढ़ते हैं, देयर आर टू मेथड्स टू रीड द मेडिसिन। एक मेथड होता है मटेरियल मेडिका से पढ़ते हैं। दूसरा मेथड आपका जो है वो आपका पढ़ने का रेपर्टरी। रेपर्टरी के पढ़ने का फायदा क्या होता है, एक तो ये जो इंसाइक्लोपीडिया टाइप वो जिसमें आप बड़ा ब्रॉड लिखा होता है, वहां आपको वो पढ़ना पड़ता है, लेकिन फिर भी आप कंफ्यूज होंगे कि आपको बस सिम्टम क्लैरिटी नहीं आएगी। अगर आप रेपर्टरी से पढ़ते हैं तो आपके कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा क्लियर होंगे। फिर जो चीज उसमें जो रूब्रिक समझ नहीं आती है आपको, उसको आप क्रॉस रेफरेंस के लिए मटेरियल मेडिकल कंसल्ट कर सकते हैं। ये आपके लिए फायदेमंद होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं जी कि इसका इसका क्रक्स क्या होता है। पहली बात है कि आप अगर किसी चीज को आप पढ़ते हैं, ये मैं आपके सामने देख रहा हूँ रेपर्टरी, ठीक है। तो इसका पहले से हम देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीजें थी, किन चीजों को ये कैसा फील करती है। सबसे पहले हम इसको देखते हैं कि इसके अंदर क्या डिल्यूजन जो होता है, ये इस पर्सन की फीलिंग्स होती है। यहां से हम स्टार्ट लेते हैं। Delusion, devil possessed of a devil, number one. Number two, delusion, devil possessed of devil, he is falling bodies. अब falling bodies ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट है इसमें कि एक सिंगल इसका आता है ये। अब falling bodies क्या होता है? अब bodies falling मीन्स होता है कि आपका जिस्म जो होता है वो आप गिर रहा है, आपकी कुव्वत मुदाफ है, आपकी चीजें कम हो रही है। यू आर डाउनवर्ड मोशन। यानी आप कोई मरीज अगर कहता है जी कि मेरा जो मैं क्या कहते हैं, चीजें मेरी कम हो रही है, मेरी ग्रेजुअली इम्यूनिटी कम हो रही है, चीजें कम हो रही है, बॉडीज। यानी फॉलिंग बॉडीज मीन्स होता है कि दैट द थिंग विच इज हैविंग द बॉडीज के अंदर जो जो एनर्जीज होती है वो कम हो रही है। ये इसका मीनिंग है। उसके बाद फ्राइट एज इफ इन फ्राइट। अब उसके अंदर क्या बैठा हुआ है, डर बैठा हुआ है। यानी पेशेंट के अंदर वो फ्राइड एज उसके अंदर एक डर अंदर उसके पेशेंट हैविंग द उसके अंदर डर है किस चीज का। अब डिलीवर रॉब्ड इज गोइंग टू बी रॉब्ड। यानी रॉब्ड यहाँ पर अगर आप क्लैरिटी करें, रॉब्ड यानी उसका क्या हो जाएगा, रॉब बंदे उसको कहते हैं कि आप किसी चीज का डाका मार देना, चीजें निकाल के ले जाए, कि मेरी चीजें जो है वो ले जाएंगे। अब क्या होगा, अब यहाँ पर अगर आप इसको मजीद कॉन्टेक्स्ट में जाएं, इस केस के साथ रिलेट करें तो क्या हुआ, अब आउट ऑफ सिलेबस आ गया। अब उसका जो जो उसका जो नंबर जिस पोजीशन में आना चाहिए वो पोजीशन उसकी चली जाएगी ड्यू टू दिस रीजन। विजन है, उसका एक विजन था, पर्पस था। डिसेंडिंग एग्रीवेशन, अब उसको अब आप नीचे जाने से उसको तकलीफ हो रही है, ये ज्यादा उसके नंबर कम आएंगे। तो ये इसके यहाँ पर आप इसको कंटेंस है। उसके बाद डांसिंग एग्रीवेशन, चाइल्ड विच इज कैरिड बाय समवन हु इज डांसिंग इन हर। अब क्या हो,
चाइल्ड विच इज कैरिड बाय समवन हु इज डांसिंग इन। अब जब दूसरा कोई बंदा डांस करता है, देखिए आपको एक और है यहाँ पर, आपने मुझे ना ये कॉन्टेक्स्ट में रुब्रिक। अब दूसरी लड़कियां जब लड़कियां इसके क्या करती हैं, उस पर मजाक उड़ाती हैं उसकी वीकनेस को, तो वो प्रॉब्लम क्या, डांसिंग चाइल्ड विच इज कैरिड बाई समवन हु इज डांसिंग इन। अब दूसरा जो कर रहा है डांसिंग का, तो इसको तकलीफ होती है। अब ये दूसरा भी जब वो मजाक लड़कियां उड़ाती हैं, बात करती हैं, तो इसको तकलीफ होती है। यानी कि वो भी डांसिंग कर रही है, वो भी करतब दिखा रही हैं, तो ऐसे खुश कर रही है, ऐसे जिस तरह लड़कियों में आमतौर पे ये होता है स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में सब। तो यहाँ पर इसको ये तकलीफ हो रही है, ठीक है। कन्वर्सेशन एग्रीवेशन, अब उनसे बात की, उसको तकलीफ स्टार्ट हो गई है, ठीक है। इसी तरह ये इसका इसका जो, अब उसके बाद हमारे पास जो सिंगल के लिहाजा, अब उसके अंदर कौन कौन से खौफ कौन से बैठे हुए हैं। अब उसके अंदर देखिए, एक तो इसके अंदर ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, फियर डिजीज ऑफ पेंडिंग कॉन्टेजियस पेंडिंग का, इसके अंदर ये होता है कि ये मुझे ये कॉन्टेजियस डिजीजेस का खौफ होता है। अब फियर एलिवेटर ऑफ, एलिवेटर का मतलब क्या होता है। अब एलिवेटर का मतलब होता है पर्सन बेसिकली स्टेप बाय स्टेप जो होता है वो आगे जा रहा है। एलिवेटर मीन होता है कि आपकी ऐसी चीजें जो ग्रेजुअली चीजें स्टेप बाय स्टेप नहीं है, आप एकदम से ऊपर नहीं, ग्रेजुअली आप व्हेन यू आर गोइंग टू बी सफर, दिस इज द काथ एलिवेटर हो गया। इसके लिए उसके बाद फिर आपके अंदर और इन्फेक्शन, देखिए इसके अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट रुब्रिक है। अब इन्फेक्शन को दो तीन तरीकों से, एक इन्फेक्शन इसको डायरेक्ट भी ले सकते हैं आप, जिस तरह आपको बंदा का जी मुझे खौफ है कहीं मुझे इन्फेक्शन ना हो जाए। लेकिन इन्फेक्शन का मतलब होता है कि मेरी बातें जो होती हैं वो इन्फेक्शन, यानी ये जो जो सोसाइटी में गंद फैला हुआ है, प्रॉब्लम है, मसाइल है, इस ये कहीं मेरे साथ ना लग जाए। जिस तरह अक्सर आप कहते हैं ना कि यार मैं दोस्तों के पास नहीं जाता, वो लोग स्मोकिंग कर रहे होते हैं, फलां काम कर रहे होते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि मैं भी विक्टिम ना हो जाऊं, या उस सोसाइटी में मैं भी खराब हो जाऊं। अगर कोई बंदा कहते हैं ना कि हमें ये इस बात का डर होता है कि मैं इस जगह पे मैं भी खराब, सारे लोग फेल होते हैं कि मैं भी ना हो जाऊं, उस लिहाज से, यानी फियर इन्फेक्शन आप, यानी उनसे, वो उनकी सोसाइटी से, उन मसाइल से आप भी सफर न हो जाएं। इट इज नॉट अ कंपल्सरी कि एक तो इसका मेटाफॉर मीनिंग आ गया, दूसरे नंबर पे इसका मीनिंग आ जाएगा डायरेक्ट इन्फेक्शन होगा। तो ये इस किस्म का इसके बारे में था। बाकी अपना मेन इसके अंदर जो थे कंसर्न इसके अंदर थे, और क्या चीज इसके अंदर बस ये चीजें इंपॉर्टेंट चीजें थी जो मैंने आपसे मेंशन कर दी। वैसे तो पूरी रेमेडी बनाई तो बहुत अच्छी रेमेडी है इसकी। चलें जी, थैंक यू टू ऑल ऑफ यू जी फॉर योर नाइस अटेंडिंग द सेशन। थैंक यू प्लीज। कोई क्वेश्चन आपकी तरफ से मजीद बनता है, यू वेलकम, मैं उसका जवाब दे सकता हूँ। चलेंगे, थैंक यू टू ऑल ऑफ यू।